नमस्कार दोस्तों। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि सीलिंग फैन के ब्लेड को कैसे जोड़ा जाता है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखें। और अगर आपको कुछ समझ ना आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।